सोलर फिटिंग चेंज। सोलर का पानी का टैंक निकाल कर डायरेक्ट कनेक्शन पाइप किया हुआ है। इधर देखिए आप लोग टैंक बंद हो रहा है, पानी का प्रॉब्लम हो रहा है तो इस तरह का पाइपलाइन कर दीजिए। और कोल्ड वाटर को एक एयर पाइप, हॉट वाटर को एक एयर पाइप देना पड़ेगा। ये टैंक निकाल के रखा साइड पे। इसको ये दो एयर पाइप देने के बाद पानी चलेगा इसमें, तब तक नहीं चलेगा। और इसी तरह वीडियो देखने के लिए हमारे प्लम्बिंग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए।